अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं एक और ब्रांड न्यू लॉजिटेक के कीबोर्ड का रिव्यू करने जा रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छा काफ़ी ओपी कीबोर्ड है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल माय कीबोर्ड को सब्सक्राइब करते हुए साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा दें, ताकि ऐसी ही कीबोर्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव एंड नॉलेजेबल वीडियोस आप तक पहुंच सके। सबसे पहले हम कीबोर्ड के कुछ पिक्चर्स देखते हैं। तो ये है हमारा लॉजिटेक का कीबोर्ड, जो काफ़ी स्लिम कीबोर्ड है। इसके हम प्राइस की बात करें तो इस कीबोर्ड की प्राइस है 1799 रुपये। ऑलमोस्ट इस पर 10% डिस्काउंट लगा। इसकी जो प्राइस है वो है 1999 रुपये। तो इस कीबोर्ड का नाम है लॉजिटेक का K120 K120 वायर्ड कीबोर्ड स्प्लिट रेसिडेंट क्विक टाइपिंग। तो दोस्तों ये टाइपिंग में आपकी बहुत हेल्प करेगा अगर आप टाइपिंग करते हैं। तो ब्रांड जो है इसका लॉजिटेक का है। कीबोर्ड की जो है इसकी की टाइप जो है वो इसका मम्ब्रेस की है। मम्ब्रेस इधर मैं आपको शो करवा देता हूँ। मम्ब्रेस की मॉडल जो है इसका वो है K12। और इसी के साथ बॉक्स कंटेंट में हमें वन अदर कीबोर्ड वन अदर यूज़र जो है मिल जाता है, यूज़र गाइड। उसके जो SKU है वो इसका नंबर है SKU नंबर 1056684116 PK1253138452। एंड फ्रेंड्स की हम डिलीवरी की बात करें, इसकी डिलीवरी चार्जेस जो है 69 रुपीज़ है। 3 से 5 दिन के अंदर ऑलमोस्ट ये डिलीवर हो जाती है। सर्विस की बात करें जो ये 100% ऑर्थोनिक सर्विस जो प्रोडक्ट सेल करते हैं उनका है। और 14 डेज इजी रिटर्न वारंटी है, चेंज ऑफ योर माइंड। इसका जो 1 ईयर का जो है ब्रांड वारंटी है। और इधर दूसरी वारंटी कोई भी नो बर्न ऑफ डैमेज। तो इसकी 1 साल की जो वारंटी है इस कीबोर्ड की, इसलिए इसकी प्राइस काफ़ी हाई है। इधर मैं आपको इसकी कुछ रेटिंग एंड रिव्यूज़ दिखा देता हूँ, आप इधर देख सकते हैं। ये है हमारा स्लिम कीबोर्ड जो कि टाइपिंग में हमारी बहुत हेल्प करेगा। तो दोस्तों इसके रेटिंग रिव्यूज़ में इधर लिखा हुआ है सिंपली ऑसम वेरी कंफर्टेबल कीबोर्ड, वेरी गुड वैल्यू ऑफ मनी। और इसके द प्रोडक्ट हैज़ नाइसली पैकेज एंड अराइव टू द 2 डेज आफ्टर प्लेसिंग द ऑर्डर। तो अभी इसकी रेटिंग रिव्यू 62% लोगों ने बाय किया है। इधर पिक्चर इसके मैं दूसरे पे दिखाता हूँ कि काफ़ी अच्छा पिक्चर में लग रहा है, काफ़ी ओपी। उसकी डिटेल भी काफ़ी अच्छी है, रेटिंग एंड रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे हैं। तो इधर हम 95% जो है इसकी पॉजिटिव सेलर रेटिंग है। शिप ऑन टाइम जो है वो 95% है। और 100% इसका चेक रेस्पॉन्स है। इसके हम हाईलाइट पे आते हैं। इसका हाईलाइट जो ब्रांड है वो है लॉजिटेक का फील गुड टाइपिंग। और दूसरा है रग्ड गुड लुक इजी डज इट। और दूसरे नंबर पे आती है। चौथे नंबर पे हमारा आता है कंफर्टेबल क्विक टाइपिंग और स्प्लिट जो है रेसिडेंट डिज़ाइन 1 थिन प्रोफाइल। इधर लिखा हुआ है कि ड्यूरेबल कीज स्टडी ऑब्जेक्ट लेग्स प्लग एंड प्लेस USB कनेक्शन इजी टू रीड कीज़। इसके डिस्क्रिप्शन में हमें पहले नंबर पे जो है कीबोर्ड का ब्लू कलर में यह पिक्चर मिल जाता है, इधर आप देख सकते हैं। और नीचे लिखा हुआ है फील गुड टाइपिंग, योर हैंड्स विल एंजॉय टू लो प्रोफाइल वाइस शेपर क्विज की कैन स्टैंडर्ड लेआउट टू द फुल साइज F कीज एंड नंबर पेड और इजी डू दिस रग्ड गुड लुक। और नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी सारी जो डिटेल लिखी हुई है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और इस कीबोर्ड की सारी स्पेसिफिकेशन में भी अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो वहाँ से ये पढ़ सकते हैं। और इस कीबोर्ड की जो लिंक है वो भी नीचे अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इधर लिखा हुआ है ईजी डज दिस, यू सिंपली प्लग इनटू द USB पोर्ट ऑन योर डेस्कटॉप लैपटॉप और नेटबुक कंप्यूटर स्टैंड यूजिंग टू द राइट वे। और दूसरे नंबर पे आता है वो कंफर्टेबल क्विक टाइपिंग। उसका जो नीचे डिस्क्रिप्शन है वो है यू विल एंजॉय टू द कंफर्टेबल एंड क्विक टाइपिंग एक्सपीरियंस। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो यहीं पर एंड होता है। उम्मीद आप सबको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दे और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल माय कीबोर्ड को सब्सक्राइब करते हुए साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा दे, ताकि ऐसी ही कीबोर्ड से रिलेटेड वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स।